मैं बना रही हूँ सोया बिरयानी। मैंने सोया को उबाल कर रख लिया है। तेल गर्म हो गया था तो मैंने यहाँ पे मसाले, खड़े मसाले डाले। उसके बाद मैंने प्याज और हरी मिर्च डाल दिया है। उसके बाद मैं डालूंगी आलू और गाजर डाल रही हूँ मैं यहाँ पे, थोड़ा सा स्टर कर रही हूँ। उसके बाद मैंने बिरयानी मसाला डाल रही हूँ। आफ्टर दैट मैं फिर से स्टर कर रही हूँ अच्छे से। और उसके बाद मैं सोया बरी को डाल दिया है मैंने, और नमक भी डाल दिया है मैंने यहाँ पे, और अच्छे से मैं इसे स्टर कर लूँगी। एंड उसके बाद मैं यहाँ पे 3 ग्लास पानी डाल रही हूँ, क्योंकि मैं 1.5 ग्लास बना रही थी तो मैंने 3 ग्लास पानी डाला। एंड उसके बाद थोड़ा एक उबाल आया। उसके बाद मैंने चावल यहाँ धो के रखे थे तो चावल भी डाल दिया। एंड उसके बाद मैंने यहाँ पे कुकर लगा दिया है, और ये हमारा हो गया है डिनर रेडी। एंड छाछ के साथ बिल्कुल। एंड या इतना अमेजिंग बनाना, आई कैन टेल यू। एंड सी यू द नेक्स्ट टाइम, बाय।